हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जैसे राधे राधे दोस्तों, आज का हमारा वीडियो उन लोगों के लिए समर्पित है जिन लोगों को बार बार नज़ला जुकाम बना रहता है और लगातार खांसी बनी रहती है नज़ले के बाद। दोस्तों, आपको इसके लिए एक छोटा सा उपाय करना है और आपको इसके से बिल्कुल 100% आराम मिल जाएगा, ऐसी हमको उम्मीद है। अगर आप इसका लगातार प्रयोग करेंगे तब बाज़ार से आपको 50 ग्राम गोदंती बसम आपको 10 ग्राम लानी है और सीतोपलादी चूर्ण आपको 50 ग्राम लाना है। इन दोनों को आप एक जगह मिक्स कर लीजिएगा और बाज़ार से 10 ग्राम पिपरमेंट, 10 ग्राम सतअजवाइन, 10 ग्राम सतकपूर, ये आपको अलग एक शीशी में डालकर रखना है कांच की। आप इसको फिर एक ड्रॉपर में डाल लीजिए प्लास्टिक के, थोड़ा थोड़ा करके डालना है, सारा एकदम नहीं डालना है। और 1 चम्मच आपको ये औषधि लेना है और उसके अंदर 5 बूंद डालनी है।